अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नमस्ते, सत श्री अकाल। तो वीडियो लेकर हम अपनी आ गए हैं। तो देखिए वीडियो का रिएक्शन कैसा है। आज हमने किया है स्नीजिंग प्रैंक। पब्लिक पे मैंने छिक कर उनसे हैंडशेक किया है और उन्हें लग रहा है कि उनके हाथ पे नाक लग चुकी है। तो ये मैंने शैम्पू यूज़ किया है, तो उसके रिएक्शन बहुत अच्छे हैं। तो जाकर वीडियो देखो यार, और हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। थैंक यू गाइस। भाई ये जोधपुर का रास्ता सीधे निकल जाएगा ना इधर, एकदम सीधा ना, एकदम सीधा है ना यार। सीधे निकल जाऊंगा भाई, शुक्रिया भाई। No, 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 no. Oh no. No, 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 no. भाई एक मिनट भाई, मुझे बाबे से जाना भाई, यहाँ से निकल जाऊंगा ना सीधा। हाँ बिल्कुल चले आओगे भाई यार, एक बंदे ने मुझे वहाँ बता दिया था, मैं थोड़ा घूम घाम के इधर आया हूँ यार। बता दो जरा यार रास्ता। गेट आगा ना, गेट। हाँ भाई, गेट आगा सामने, वही है बाबे, सही है। ठीक है भाई, ठीक है भाई, शुक्रिया भाई जी। No, no, no. जी भाई। अरे भाई वो थोड़ा सा जुकाम हो गया था तो जुकाम हो गया, तुम रुमाल लेके घूमो ना, कर क्या रही हो? अरे थोड़ा साफ कर ले भाई, चलिए कोई मसला नहीं है। कैसे साफ करवाओगे? मतलब यार आप, अरे कोई मसला नहीं है भाई। एड्रेस बता रहे हैं तुम्हें, ऊपर से ये और कर रहे हो भाई। अब हो गया ना, क्या करें भाई। क्या हो गया? मतलब क्या बात है ना, तुम्हारी शक्ल से तो साफ ही है भाई। मेरी शक्ल से साफ है ये? तुम्हारी शक्ल से पूछ दो, बताओ। समझे हैं भाई, थोड़ा साफ कर लें यार। यहाँ पे नगले क्या है ये बता दो तुम मुझे। है क्या जुकाम हो गया यार, कर लें साफ आप यार। ऐसे तो मैं साफ कैसे करूँ? तुम बताओ, साफ करवाओ। चलो कैसे करवाओगे? मट्टी से पोंछ ले। मट्टी से कैसे पोंछ लूं? मट्टी है, हाथ गंदा नहीं होगा। कर लें, कोई मसला नहीं है, कर लें यार। समझे? रुमाल लेके घुमा करो, समझ रहे हो? अब नहीं मैंने यहाँ पे मत दिखा। नहीं है भाई, तुम्हारे इससे पोंछ दूं? कैसे इससे कागो पूछोगे? हाथ नीचे करो। No, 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 no. यार तुम समझ नहीं रहे यार भाई, आपकी बहुत गलत पोपट समझ रहे हो तुम यार। जाओ और आइंदा ध्यान रखना। No, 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 no. No, no, no.